हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल अंकिता व्लॉग्स। आप सभी को स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। तो आज के व्लॉग में हम लोग वाटरफॉल जा रहे हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहो, वीडियो एंड तक देखो। तो मैं घर से बाहर निकल रही थी, तभी ये बच्चा आ गया मुझे बाय बोलने के लिए, जो कि हमेशा बोलता है। ये रहा मेरा भाई, जो कि गाड़ी लेकर रेडी था मुझे छोड़ने जाने के लिए मेरे दोस्त के घर। फिर हम चले मेरे दोस्त के घर। याद है तू करा ते दस हुणे करा मैं की तू ही है चन्न मेरी रात है तू मैं पक्का होया यादी। तो मैं पहुंच गया उसके घर और ये मैडम अभी भी रेडी हो रही है। तो गाइस, अब हम लोग निकल चुके हैं। ये रही मैं और ये रही मेरी फ्रेंड। हम सब लोग मिलकर अब जाने वाले हैं वाटरफॉल। और भी बहुत लोग हैं जो कि आने वाले हैं। सब लोग आने के बाद मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। कर दे बयान मुलाकातां नू कोई आया ते कोई तुर गया उमरां दा मेरा एक साथ है तू थोड़ी सी दारू मेरे अंदर आ गई भुले आ लोग बस याद है तू करा ते दस हुणे करा मैं की तू ही है चन्न मेरी रात है तू थोड़ी सी दारू मेरे अंदर आ गई भुले आ लोग बस याद है तू करा ते दस हुणे करा मैं की। दोनों भी पागल हो चुके हैं गाइस। अपना मुंह दिखाओ, अपने मुंह दिखाओ। गाइस, इतनी जोर से बारिश हो रही है ना, और हमारे पास सिर्फ एक ही छतरी है और हम लोग हैं चार लोग और एक छतरी। देखो तू कहे दिन में तो याद मैं तेरी शरारतें फिर मुझे ही करता याद है क्यों थोड़ी सी दारू मेरे अंदर आ गई भुलिया लोग बस याद तू करा ते दस हुणे करा मैं की तू ही है चन्न मेरी रात है तू थोड़ी सी दारू मेरे अंदर आ गई भुलिया लोग बस याद तू करा ते दस हुणे करा मैं की। अरे कहना क्या चाहते हो? सो गाइस, हम लोग फाइनली पहुंच गए वाटरफॉल। अब जा रहे हैं नीचे। वीडियो के एंड तक बने रहो ताकि आप भी देख सको। हाँ, देख सको। अभी देख सको अंकिता का वाटरफॉल। मेरा वाटरफॉल नहीं, वाटरफॉल। अरे उस बीच में कॉर्नर में कैसे दिखाएगी? गाइस, बहुत स्टेप्स है यहाँ पे। चल चल के ना पैर दर्द हो रहा है हमारा, इतना चलना पड़ रहा है। देखो ये लोग अभी भी चल के आ रहे हैं। अब यहाँ पे बहुत दूर है, बहुत स्टेप्स बहुत है। आज आए हम लोग, आज घूम के वाटरफॉल में नहा के मज़ा करके जाएंगे। समझ रहे हो ना? वहाँ पे बीच भी है, वाटरफॉल भी है। बस बारिश भी हो रही है। हमारे वहाँ पे बारिश नहीं था, पर यहाँ पे बारिश हो रही है, बहुत ज़ोर से बारिश हो रही है। सब ठीक। वैसे भी नहाने वाले हैं तो भीगे तो क्या फ़र्क पड़ता है ना। वाटरफॉल गाइस, फाइनली वी रिच्ड हियर। तो गाइस, यहाँ पे वाटरफॉल में बहुत सारे लोग थे, तो हम लोग आ गए यहाँ पे बीच, थोड़ा फोटोज़ निकालेंगे और घूम के फिर जाएंगे वाटरफॉल के पास। हमें यहाँ पे एक टॉर्टोइस देखा। टॉर्टोइस। अरे वो लोग बहुत स्लो चलते हैं। और ये डर के ये लोग भाग रहे हैं उसे देख के। ये रहा टॉर्टोइस। गाइस, हम लोग पहुंच गए। देखो देखो, इसको भी देखो, थोड़ा जूम कर देती हूँ। देखो गाइस, अंकिता थोड़ी डिस्परेशन में लग रही है हमको। अरे व्यू को तो देख के और डिस्परेशन में चली गई है।
देखो गाइस, ये जो शूट कर रही थी अभी डिप्रेशन को डिप्रेशन। तुम कुछ बोलोगे? ये है अंकिता की बेस्टी। चल तू पास है मेरे पास है ऐसे मेरा कोई एहसास है जैसे हाय मैं मर ही जाऊं जो तुझको ना पाऊं बातों में तेरी मैं रातें बिताऊं होठों पे लम्हा लम्हा है नाम तेरा है। गाइस अभी हम लोग वाटरफॉल के पास जा रहे हैं, ठीक है? तुझको ही गाऊं मैं तुझको पुकारूं डूबे तो यूं। Now we are going back home. It's too late. बहुत भीग गई हूँ। आ रही हूँ। Now we are going home. और भूख भी लगी है, लेट्स सी अगर रास्ते में रेस्टोरेंट वगैरह कुछ मिला तो खा लेंगे वहाँ पे। अंदर आ गई भुले आ लोग बस याद है तू करा ते दस हुणे करा मैं की तू ही है जान मेरी रात है तू थोड़ी सी दारू मेरे अंदर आ गई भुले आ लोग बस याद है तू सो गाइस फिर हम लोग गए एक रेस्टोरेंट और वहाँ पे हम लोग ने ऑर्डर किया वेज फ्राइड राइस, चिली पनीर और 2 चिकन बिरयानी और पीने के लिए कुछ फांता कोक। फिर हम लोग लगे खाने, खाकर बिल पे कर कर निकल गए घर। फिर इसको छोड़ के टाटा बाय बाय करके निकल गए मेरे घर। तो गाइज़ ये था आज का व्लॉग, मिलते हैं अगले व्लॉग में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करने ना